आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही स्वादिष्ट और नरम कबाब जो मुंह में खाते हुए घुल जाते हैं। शामी कबाब घर पे बनाना बहुत ही आसान है। अगर एकदम परफेक्ट बने तो ना टूटते हैं और ना हार्ड होते हैं, मतलब एकदम परफेक्ट बनते हैं अगर इसमें सही क्वांटिटी से सही चीज़ें मिलाई जाए तो चलिए बिना देरी किए हम लोग इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ले लिया था कीमा, जिसको अच्छे से मैंने ग्राइंड कर लिया है, और थोड़ी सी चने की दाल। और अब हम लोग उसमें ऐड कर देंगे थोड़े से खड़े मसाले। तो मैंने यहाँ पर लिया था तेज पत्ता, बड़ी इलायची और छोटी इलायची, लौंग, ज़ीरा और गोल मिर्च, ये सब लेकर हम लोग थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर देंगे, जिससे ये जले नहीं। पानी आपको ज़्यादा ऐड नहीं करना है, तब कबाब ज़्यादा जो सॉफ्ट हो जाएगा, मतलब बहुत ज़्यादा टूटने लगेंगे। इसलिए पानी सही क्वांटिटी पे हाफ गिलास मैंने यहाँ पर ऐड करा था पानी। और अब यहाँ पर हो चुका है बॉयल सब चीज़, और देखिए इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं दिख रहा है, और अच्छे से दाल भी हो चुकी है और बिल्कुल भी पकड़ा भी नहीं है कुकर में, मतलब जला भी नहीं है थोड़ा सा भी नीचे से। और अब हम लोग इसको कर लेंगे ग्राइंड बिना पानी के यूज़ करे हुए, और इसमें से सिर्फ तेज़पत्ता आप लोग को निकाल देना और सारे मसाले ग्राइंड कर लेना है। अच्छे से फाइन पेस्ट इसमें बना लेंगे, और इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा भुना मसाला और हाफ़ टेबल स्पून ज़ीरा मसाला, हाफ़ टेबल स्पून धनिया और थोड़ी सी मिर्ची का पेस्ट। जो भी आप लोग जिस क्वांटिटी में मिर्चा यूज़ करते होंगे उस क्वांटिटी में उसका पेस्ट यूज़ कर लीजिएगा। और मैंने यहाँ पर लिया था 3 मीडियम साइज़ की प्याज़ें, जिसको अच्छे से बारीक चॉप कर लिया है। ये सब ऐड करने के बाद थोड़ा सा टेस्ट करके देख लीजिएगा, अगर आप लोग को कोई चीज़ कम लगेगी। नमक मैंने बॉईल करते हुए ऐड कर दिया था, तो मैंने यहाँ पर इसमें ज़्यादा नमक नहीं ऐड करा, मतलब हाफ़ से हाफ़ ही टेबल स्पून नमक ऐड करा था, क्योंकि उसमें खड़ा नमक मैंने ऐड कर दिया था 4-5 एकदम छोटे छोटे। और साथ ही हींग ऐड करा है और टेस्ट करा है, और फिर से मैंने थोड़ा सा भुना मसाला ऐड करा है, और यहाँ पर मैंने ऐड करा था थोड़ा सा चाट मसाला टेस्ट के लिए। ये सबको हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप लोग मिर्चा ज़्यादा खाते हैं तो इसमें हाफ़ पीसेस करके मिर्चा भी ऐड कर सकते हैं, और प्याज कम लगे तो प्याज भी ऐड कर सकते हैं। और ये सब ऐड करके हम लोग 10-15 मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देंगे, जिससे अच्छे से ये मिक्स हो जाए और सब में टेस्ट चला जाए। और बीच में एक बार टेस्ट करके देख लेंगे, अगर कोई भी चीज़ नमक मिर्चा कोई भी मसाला कम लगेगा उसको आप लोग यूज़ कर लीजिएगा। और मैंने यहाँ पर थोड़ी सी धनिया का भी यूज़ करा है, क्योंकि धनिया का फ्लेवर हम लोग को बहुत ज़्यादा पसंद है। अगर आप लोग को नहीं पसंद तो आप लोग मत यूज़ करिएगा। और साथ ही में थोड़ी सी हरी मिर्च का पेस्ट और ऐड करा है, जिससे थोड़ा सा और तीखा हो कबाब। फिर ये सब मिक्स करके हम लोग इसको बना लेंगे, तो मतलब कि कबाब का शेप दे देंगे। तो एक एक करके आप लोग को सारा कबाब बना के रख देना है। कुछ लोग करते हैं फ्रिज में रख देते हैं बनाकर, तो बाद में वैसा टेस्ट नहीं आता, मतलब उसमें स्मेल भी आ जाती है और अच्छा भी नहीं लगता उतना खाने में। तो फ्रेश बनाकर हम लोग खाएंगे। और अब लेंगे पैन या तावा, और उसमें ज़्यादा ऑयल ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम लोग शामी कबाब बना रहे हैं तो उसमें ज़्यादा तेल नहीं लगता। अगर कच्चा कबाब बनाएंगे तो उसको हम लोग फ्राई करते हैं फुल। फिर थोड़ा सा तेल ऐड करेंगे, रिफाइन, जो भी तेल आप लोग यूज़ करते हैं उसको ऐड करके, और जब तेल अच्छे से हो जाएगा तब हम लोग एक एक करके सारे कबाब उसमें ऐड कर देंगे। और जब नीचे से रेड कलर का दिखने लगेगा तब हम लोग उसको पलट देंगे, मतलब सुनहरा कलर आने पर उसको पलट देंगे और स्लो फ्लेम पर ही पकाएंगे, और साथ में टिक्की बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारा कबाब बस बनकर रेडी हो गया। बहुत इजी रेसिपी, आप लोग घर पर ट्राई कर सकते हैं आराम से। और शामी कबाब खाने में मज़ा आता है, लेकिन कच्चा कबाब और ज़्यादा खाने में मज़ा आता है। तो हम लोग इसके बाद अगर कच्चे कबाब बनाएंगे तो उसकी रेसिपी ज़रूर शेयर करेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा अच्छा बनता है। तो आप लोग भी उसी तरीके से बनाइएगा, क्योंकि बहुत अच्छा लगता है। और देखिए यहाँ पर हमारा कबाब बनकर रेडी हो गया, एकदम सॉफ्ट और क्रिस्पी बनकर रेडी हुआ है। बिल्कुल भी नहीं टूटा है और बिल्कुल भी हार्ड भी नहीं है, मतलब एकदम परफेक्ट कबाब है। अगर इसी क्वांटिटी से आप लोग सारी चीज़ें यूज़ करेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा बनेगा। फिर आप लोग को रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और आप लोग भी इसी तरीके से शामी कबाब ज़रूर ट्राई करिए। ओके, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए।